नमस्ते, जियो में आपका स्वागत है। बताइए कैसे मदद कर सकती हूँ। जी मैम नमस्ते। मकर संक्रांति, हैप्पी मकर संक्रांति। हाँ, आपको भी सर बहुत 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 शुभकामनाएं। बोल रहे हैं ना मैम। हाँ जी सर, बताइए। कि बोल रहे हैं कि मेरा रिचार्ज इतना जल्दी जैसे कि खत्म हो गया, लग रहा है कि 28 दिन नहीं हुआ। बताइए कब रिचार्ज करवाए थे, तनी बता सकते हैं। ऐसा टाइम पर खत्म हुआ है कि मकर संक्रांति के लिए ना कॉल ना मैसेज आ रहा है ना भेज रहे हैं। बताइए सर आपने कब रिचार्ज करवाया है, वो तभी तो खाली होएगा ना। तो इतना जल्दी इसी टाइम पर हम करवाए थे, हमको याद भी नहीं है। हमारा दिल पर क्या गुजर रहा है वो हम ही जान रहे हैं। अच्छा अच्छा। याद भी आ, खत्म हो गया।